Miss Monali, please pick up the phone. Miss Monali, please pick up the phone. Miss Monali, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, चैनल का होस्ट आपका दोस्त है इस्माइल। तो दोस्तों मुझे कमेंट आया था मोनाली नाम का रिंगटोन बना दो, माचुआ मोनाली नाम का रिंगटोन लेके। अगर आपको इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देके रखा है, जाकर डाउनलोड कर लो। अगर आप चाहते हो इस तरीके से अपने नाम के रिंगटोन की वीडियो बनाना तो इस वीडियो कमेंट उससे करने के बता देना अपने GF का नाम या जिस भी नाम से आप रिंगटोन बनवाना चाहते हो मुझे कमेंट से करने के बता देना। मैं उसके नाम की रिंगटोन यूट्यूब पर जल्द से जल्द अपलोड करने की कोशिश करूँगा। अगर हमें चैनल में पहली बार आ रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इसी का जब भी आपके नाम की रिंगटोन बना के अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन जाएगा, आप रिंगटोन को जिला के डाउनलोड के सेट कर जाओगे। चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से। अब तक के लिए ख्याल को अपनी फैमिली का बाय बाय, टेक केयर।